Now we shall be discussing convenience sampling, and convenience sampling is a type of non-probability sampling. By this time we discussed the sampling techniques, and those sample techniques were probability sampling technique. Now the first one is convenient, the first non-probability sampling technique is convenience sampling. And what is the strength of this convenience sampling technique? That after few stages in every non-probability sampling technique, the convenience and the basics of convenience sampling technique will be employed. So firstly we shall be outlining the lecture, and then we shall discuss it in detail. So let us outline the lecture. So you can see convenience sample is also known as by different names. We shall discuss the convenience of the researcher is the central idea in the concept of convenience sampling. Then its merit and its limitations. So we shall be discussing now in detail the convenience sampling. So firstly we shall name convenience sampling by other names, and it may be a question for any competitive examination, UGCNET as well, and like that. So convenience sample is known as accidental. It is also known as incidental. It is also known as grab. It is again known as opportunity, and it is also known as haphazard. So convenience sample is also known as accidental sample, incidental sample, grab sampling, opportunity sampling, and at the end haphazard sampling. The name haphazard itself explains about the characteristics of convenience sampling, which you will come to know. It is a non-probability sampling technique that involves the sample being drawn from that part of the population which is close to the hand. मतलब जो जहां से मिली सहूलियत के अनुसार ले लेना, बाकी चीजों को ध्यान ही नहीं देना, इसीलिए कहा which is close to hand. In this sampling technique, the researcher selects the units of sample from population according to her his convenience. ये तो हमने पहले भी इसकी बात हम लोगों ने की. The investigator haphazardly selects cases keeping in view his her convenience only, and so the sample selected may misrepresent the population. क्योंकि रिसर्चर अपने कन्वीनियंस को इतनी ज्यादा प्रायोरिटी देता है, सिर्फ उसी को प्रायोरिटी देता है, इसलिए जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन को सैंपल कन्वीनियंस सैंपलिंग टेक्निक से सिलेक्ट किया जा रहा है तो रिप्रेजेंट करेगा, इसकी भी गारंटी नहीं है. फॉर टेलीविजन प्रोग्राम सम टाइम पर्सन्स ऑन द स्ट्रीट आर इंटरव्यूड एज द पार्ट ऑफ सैंपल. This is an example of haphazard sample. And whenever we are talking of haphazard sample, ultimately we are talking convenience and all these named sampling technique. So, मतलब कहीं जो आप मिले टेलीविजन में, आप इंटरव्यू ले रहे हैं, आप पता चला कि इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम क्या क्या लिमिटेशंस है, जैसे इशू पे बात कर रहे हैं और एक लेमैन से बात, क्योंकि वो इजिली अवेलेबल है, पूछ लिया तो उससे कितना निकलेगा ये कहना कठिन है. Whether the person is competent enough to provide information or not, even this is being sacrificed. A teacher can select the students from a school situated near him or her, or the class whole class teacher is his or her friend for studying the attitude of the students towards mathematics. मतलब ये this is an example. मतलब या तो अब बगल का जो स्कूल है उसी को सेलेक्ट कर लीजिए क्योंकि बगल में है,
या आपका कोई फ्रेंड है जो क्लास टीचर है, तो उसी के क्लास से सारे स्टूडेंट्स को सेलेक्ट कर लीजिए और उसको मैथमेटिक्स की का एटीट्यूड स्टडी करने के लिए कीजिए, तो आप समझ सकते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। दिस इज क्रूड मेथड ऑफ सैंपलिंग एंड इवन द रिसर्चर नोज दैट वेरी लिटिल कैन बी जनरलाइज्ड ऑन द बेसिस ऑफ द फाइंडिंग्स ऑफ द स्टडी इन विच दिस एक्सीडेंटल सैंपलिंग टेक्निक हैज बीन एम्प्लॉयड। एक तो ये जो सैंपलिंग है बहुत लिटिल इंफॉर्मेशन देता है। एक तो हम लोगों ने शुरू में ही डिस्कस किया जो नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग टेक्निक है उससे जनरलाइजेशन करना अलाउ नहीं है या नहीं कर सकते हैं, लेकिन नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग में भी ये कन्वीनियंस, तो सिर्फ कन्वीनियंस को ध्यान में रखा गया है तो इससे तो और भी किसी हद तक जनरलाइजेशन की बात सोच भी नहीं सकते। सो दिस टाइप ऑफ सैंपलिंग इज मोस्ट यूजफुल फॉर पायलट टेस्टिंग, मतलब बहुत जल्दी जल्दी में इंफॉर्मेशन चाहिए, कुछ भी थोड़ा बहुत मिल जाए और पायलट टेस्टिंग की पहले इतना इंफॉर्मेशन ले लेते हैं उसके बाद फिर देखेंगे इस तरह से। इन फैक्ट इन दिस सैंपलिंग मेथड रिसर्चर इज बीइंग गाइडेड बाय कन्वीनियंस एंड इकोनॉमी एंड सो इन द प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन इग्नोर्स और सेक्रीफाइसेस पीपुल विद सम स्पेसिफिक और डिजाइनेटेड ट्रेड्स, मतलब जो चाहिए जो लेना चाहिए था वो भी नहीं लेता है क्योंकि सहूलियत ही इसमें सेंट्रल आइडिया है, सेंट्रल एस्पेक्ट है। इसके मेरिट्स तो चूंकि नाम से ही समझ गए और इसके प्रोसेस से समझ गए कि मेरिट्स इसका कितना होगा, लेकिन इसके कुछ मेरिट्स हैं। पहला मेरिट ये कि इट इज द मोस्ट कन्वीनियंट मेथड ऑफ सैंपलिंग, क्योंकि उसमें रेस्ट्रिक्शन इम्पोज भी नहीं है तो सहूलियत तो है। इट इज टाइम मनी एंड लेबर सेविंग फॉर द इन्वेस्टिगेटर, अब उस टाइम मनी एंड लेबर का यूज है या नहीं है, लेकिन टाइम तो कम लगता है क्योंकि जो जहां मिले इकोनॉमी को सक्रिफाई इकोनॉमी को ध्यान में रख के जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो ढंग का नहीं भी मिल रहा है तो ले लेता है। सो इट इज मोस्ट कन्वीनियंट मेथड ऑफ सैंपलिंग, इट इज टाइम मनी एंड लेबर सेविंग फॉर द इन्वेस्टिगेटर सो फार एज इट्स लिमिटेशंस इज कंसर्न, क्योंकि इसके लिमिटेशंस ज्यादा होंगे, आप लोग भी समझ रहे होंगे सैंपलिंग टेक्निक को समझने के बाद। फ्रॉम दिस सैंपल नथिंग कैन बी जनरलाइज्ड रादर कंक्लूडेड विद कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस के साथ कुछ भी नहीं कर सकते। यदि जनरलाइजेशन नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग टेक्निक के साथ भी रेस्ट्रिक्टेड है तो कुछ सैंपलिंग टेक्निक्स ऐसे हैं जैसे परपजिव आगे हम लोग देखेंगे तो उससे हम लोग जनरलाइज कर देते हैं और रिसर्च में उसका इस्तेमाल भी होता है। इट कंटेन्स सब्जेक्ट बायस ऑफ द रिसर्चर टू इट्स मैक्सिमम लिमिट, क्योंकि रिसर्चर पे कोई रोक ही नहीं है, किसी तरह का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। इट हैज द प्रोबेबिलिटी ऑफ हाई सैंपलिंग एरर एंड स्टैंडर्ड एरर, इट इज द वर्स्ट टेक्निक ऑफ सैंपलिंग इन टर्म्स ऑफ सोफिस्टिकेशन रेस्ट्रिक्शन एरर एंड जनरलाइजेशन। सो दिस इज ऑल अबाउट दिस कन्वीनियंट सैंपलिंग टेक्निक। यू कैन ऑल्सो अंडरस्टैंड दैट this sampling technique keeps in view only the convenience, so many other aspects like sophistication, restriction, even the sampling error and other types of error and generalization is being sacrificed. So we have completed this convenient sampling technique. This is all about convenient sampling technique. Thank you very much.